सर्दी का मौसम आते ही हमारे शरीर में जोड़ों में दर्द, कमर में दर्द और गठिया में दर्द होने लगते हैं और डाइजेशन वीक हो जाते हैं, ड्राइनेस होते हैं। इसके लिए आप ये पाउडर बनाकर खा लीजिए। ये सब समस्या से आप छुटकारा पा सकते हैं। हेलो एवरीवन, मेरे यूट्यूब चैनल हेल्दी फिट्स में आप सभी को स्वागत है। सर्दियाँ चलने पर पुराने से पुराने अर्थराइटिस, गठिया फिर से दर्द होने लगते हैं, नए हो जाते हैं और 5 साल पुराने चोट फिर से उसमें दर्द होने लगते हैं और तब आपके ड्राई एंड डल स्किन, रूखीपन स्किन हो जाते हैं ये सर्दियाँ चलने पर। और बॉडी में सुस्ती आ जाती है, पैदा होने लगती है और सर्दियों के मौसम में शरीर में फिजिकली चेंज होने लगते हैं क्योंकि वीकनेस, ब्लड सर्कुलेशन हो जाते हैं, जॉइंट में स्वेलिंग और जकड़न और वीक इम्यूनिटी हो जाते हैं और स्किन में डिहाइड्रेट हो जाते हैं। जो लोग चाहे स्ट्रॉन्ग होते हैं उसके लिए ठीक है और जो लोग वीकनेस होते हैं उसको सर्दियों में झेलने पर बहुत तकलीफ होती है। जो लोग दूसरों नंबर में पड़ते हैं उसके लिए ये वीडियो है। जो लोग बहुत वीकनेस होते हैं, कमज़ोर होते हैं, उसके लिए ये वीडियो बहुत प्रभावकारी होते हैं। और ये वीडियो उसके लिए ये नुस्खा को आपको लिए वरदान से कम नहीं होते हैं। ये सब आपकी किचन में पाया जाता है और बनाने में भी बहुत टाइम नहीं लगते हैं। बस इसके लिए लेना पड़ेगा ये फ्लैक्सीड। ये फ्लैक्सीड्स को लेना पड़ेगा। ये फ्लैक्सीड्स 5 चम्मच यानी कि 50 ग्राम के बराबर लेना पड़ेगा क्योंकि ये हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छी होते हैं। इसमें ओमेगा 3 फैटी एसिड रहते हैं और सोलेबल फाइबर और इनसोलेबल फाइबर होने से हमारे जोड़ों के दर्द में हड्डियों दर्द नहीं कम कर देती है और हड्डियों में ग्रीस को बढ़ा देते हैं और बॉडी को अंदर से गर्म रखते हैं और ये हमारे शरीर के लिए वरदान से कम नहीं है। इसी के साथ हम यहाँ पर लेंगे पम्पकिन सीड्स। ये पम्पकिन सीड्स 20 ग्राम लेना पड़ेगा यानी कि 2 चम्मच के बराबर लेना पड़ेगा। इसमें जिंक, मैग्नीशियम होने से हमारे बॉडी को अंदर से ताकत देता है और हमारे जो जॉइंट होते हैं, जोड़नियाँ होते हैं और मांसपेशी मस्कुलर होता है उसको भी बहुत ताकत देते हैं। और उसी पर हम यहाँ पर लेंगे सिसमे सीड्स, सफ़ेद वाला तिल। ये भी 2 चम्मच यानी कि 20 ग्राम के बराबर लेना चाहिए। इसमें कैल्शियम और हेल्दी फैट्स होने से बॉडी को सुस्ती को दूर कर देते हैं और हमारे जो बोन्स उठने बसने पर मोड़ नहीं रहे हैं उसको मोड़ने पर मदद करते हैं क्योंकि हमारे जो इसके इस्तेमाल से हमारे जॉइंट में जो फ्लेक्सिबल होते हैं, लचकपन होते हैं, वो लचकपन को बढ़ा देते हैं और हमारे शरीर के ये सर्दियों के मौसम में अंदर से गर्म भी रखते हैं। इसी के साथ में हम यहाँ पर लेंगे सौंठ, ½ टीस्पून सौंठ लेंगे। ये सौंठ ½ टीस्पून के बराबर लेंगे। इसमें ये हमारे डाइजेशन को भी अच्छी बनाते हैं और जॉइंट पेन के लिए ठीक करते हैं और सर्दी जुकाम हो गया और इसके लिए बहुत प्रभावकारी होते हैं क्यों ये सौंठ में एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होने से हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छी होते हैं। इसी के साथ में हम यहाँ पर लेंगे ब्लैक पेपर। ये 7 से 10 दाने लेंगे यानी कि आधी चम्मच के बराबर लेंगे। ये जब ये सभी इंग्रेडिएंट्स में ये मिला देंगे तो ये काली मिर्च सब सामग्री को एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देती है और पावरफुल, ताकतवर बना देते हैं इसको, ये काली मिर्च को मिक्स करने से। इसीलिए ये काली मिर्च हमारे शरीर को अंदर से गर्म रखते हैं और हमारे शरीर में जो सर्दी जुकाम चल रही है और हमारे
खांसी हो रहे हैं उसमें बहुत राहत देती है। और इसी के साथ में हम यहाँ पर 2 से 3 ये ग्रीन कार्डमन लेते हैं। ये 2-3 लेना है और इसमें भीनी भीनी खुशबू के साथ ये हमारे डाइजेशन को भी अच्छा बनाते हैं और जो हमारे गले में खराश होते हैं वे गले को खराश को दूर कर देते हैं और ये हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छी होते हैं। अब हम चलते हैं ये सब के बनाने के लिए। ये फ्लैक्स सीड्स और सफ़ेद तिल और कद्दू के बीज के हम भून लेते हैं खुशबू आने तक। ये ग्रीन इलायची और ये काला मरीच को हम इसी के साथ हम भून लेते हैं थोड़ा सा। इसी पर ये डाल देना ये अदरक के पाउडर। ये सब कर भूनकर अब थोड़ा देर ठंडा करके हम पाउडर बना लेंगे। अब ये पीध कर रेडी हो चुकी है। इसके बहुत महीन नहीं पीसना है, थोड़ा दरदरा पीसना है। और ये कंटेनर में ऐसे कंटेनर में भर के रख लेना है। ये 10 से 12 दिन तक चल जाएगा। और इसके लेने के लिए चम्मच जब भी यूज करें वो एकदम साफ़ सुथरा और सूखा होना चाहिए। और एक गिलास दूध लेकर उसमें एक चम्मच के बराबर डाल देना। और इसी में शक्कर अच्छी लगती है तो शक्कर को भी डाल देना। और जिसके दूध अच्छी नहीं लगता है दूध, उसके लिए आप गर्म पानी में मिक्स करके खा लेना, क्योंकि ये दोनों एकदम अच्छी होती है। और जो शुगर के मरीज होते हैं वो चाहे ये गुड़ के जागरी के ये स्किप कर सकते हैं। और ये सुबह पर खाना खाने का आधे घंटे के बाद ले लेना और गुड़ जागरी को डाल देना मिठास के लिए, क्योंकि ये शक्कर में आयरन होते हैं, जिसके आयरन की अगर खून के कमी है उसके खून को बढ़ा देते हैं और खून को प्यूरिफाई करने में मदद करते हैं, सर्दी खोखी से बचाते हैं। और इसके बनाकर खा लेना। वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना।